दोस्तों आज का ब्लॉग शुरू कर रहा हूँ मैं सुबह के 9 बजे से। तो मैं तैयार होके ड्यूटी को जाने लग गया, तो मैं चलता हूँ। तो आपको ड्यूटी में जी स्कूल गए कदू पढ़ी तू है तो मेरे आगे से जा रहे हैं मेरे भाई लोग और स्कूल के बच्चे जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या कर रहे हैं। लाला क्या करना से दादी आ रहे दीदी लीवा बननी हो या बनना ना फिर। अच्छा तन बनना रहे मैं बना दियो। हां चालन जो भादा बना के दिखा दी। अच्छा चल वो ठीक से मैं बना फिर दूल तू क्या कर ला कर मैं चैलेंज जीजू लो जी जला जी कालो करो। अच्छा वो कर ले चल ठीक से मैं बनूं। चल पहले ले भाई तो मैं आ गया हूँ ड्यूटी पे। तो हमारा काम शुरू हो गया, आप देख सकते हैं। तो मैंने लंच कर लिया है, तो मैं अब बना रहा हूँ एक लड़की का स्केच। तो दोस्तों आपको जब भी टाइम मिले तो कुछ ना कुछ नया सीखते रहना चाहिए। तो मैं सीख रहा हूँ लकड़ी पे बीडिंग कैसे करते हैं। तो बीडिंग का शेप दे रहा हूँ मैं लकड़ी पे अभी। तो दोस्तों आज का ब्लॉग करता हूँ मैं यहीं पे समाप्त। बाकी मिलते हैं आपसे कल। थैंक यू, धन्यवाद।